कि स्टेटस का मतलब होता है औकात। तो लगाओ मती बनाओ मेरे भाई, और ऐसी बनाओ जो आज तुम्हें छोड़ के गई है ना, कल उसके बच्चे बोले कि मम्मी आपको पता है इन अंकल के पास कितना पैसा है, काश ये हमारे डैडी होते। चले गब्बरू दा ना तेज लाला लाला होगी हर थां साले सड़ते